मॉर्निंग दोस्तों, मैं मुबारक हुसैन और आप देख रहे हैं शाहीन गोट फार्मिंग यूट्यूब चैनल। मैं उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन के एक शानदार जानकारी के साथ। दोस्तों, बकरी पालक भाइयों, बकरी पालन से जुड़ी माता बहनों, बकरी पालन के दरमियान एक बहुत बड़ी समस्या बकरी के बच्चों को सर्दी खांसी बुखार का हो जाना। बच्चों में सर्दी हो जाने पर ये साफ लक्षण दिखते हैं कि हमारे बकरी के बच्चे को सर्दी हो गई है। खांसी खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं बकरी के बच्चे। कभी कभी तो ऐसा देखा गया कि खांसते खांसते बच्चे का टेम्परेचर बुखार हो जाना, बुखार होने के बाद बकरियों के बच्चे की मौत हो जाती है। सर्दी कभी इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि सर्दी बढ़ने के कारण नमूनिया में उसका बदल हो जाता है। जब बच्चे को नमूनिया हो जाता है तो उसकी मृत्यु दर ज़्यादा हो जाती है। दोस्तों, घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब हमारे बकरी के बच्चे को सर्दी लग जाए, खांसना शुरू कर दे, फीवर हो जाए, सर्दी के लक्षण आपको सामने दिखेंगे, खांसी के लक्षण आपको सामने दिख जाएंगे। फीवर के लक्षण कुछ इस तरह से होते हैं कि जब आपके बकरी के बच्चे हाँफना शुरू कर दें, उसके शरीर गर्म हो जाए, तो आप समझें कि हमारे बकरी के बच्चे को फीवर हो गया है। जब बकरी के बच्चे को फीवर हो जाए तो आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे वीडियो में बने रहें, मैं आपको उसका इलाज ट्रीटमेंट बताता हूँ। बहुत ही कारगर दवा, जिस दवा को सैकड़ों लोगों ने आजमाया और आजमाने के बाद उस दवा से बकरी के बच्चे सेहतयाब हो गए, ठीक हो गए। दोस्तों, जब हमारे बकरी के बच्चे को सर्दी खांसी बुखार हो जाए तो उस वक्त आप ह्यूमन की दवा, आदमी के बच्चे की दवा आती है, एक दवा सीना रेस्ट है, जो सर्दी खांसी और बुखार तीनों में काम आता है। तीनों में काम करेंगे। बकरी के बच्चे को जब सर्दी हो जाए फिर भी सीना रेस्ट को पिलाइए, खांसी हो जाए फिर भी सीना रेस्ट को पिलाइए, और बुखार हो जाए फिर भी सीना रेस्ट को आप पिलाइए। आपके बकरी के बच्चे को सर्दी खांसी बुखार 2-3 दिन पिलाने के बाद आपके बच्चे ठीक हो जाएंगे। पिलाने कैसे हैं? आप अपने बकरी के बच्चे, आप उसे एक माप लगा लें कि हमारे बकरी के बच्चा 3 केजी है तो आप उसे 2 ml पिलाएं। 5 केजी बच्चा है तो उसे 3 ml दें। सुबह शाम आप अपने बकरी के बच्चे को पिलाएं। एक दवा, दूसरी दवा मोनोसेफ ओ 50 mg, ये दवा आती है, बच्चों की, आदमी के बच्चों की दवाई है। इस दोनों दवा को आप रेगुलर 3 दिन तक पिलाएंगे, आपके बकरी के बच्चे सेहतयाब हो जाएंगे। दोस्तों, और अगर बकरी के बच्चे को ज़्यादा अगर सर्दी बढ़ती जा रही है, नाक से पानी गिर रहा है, उस सूरत में आप एक विक्स लें, जिसे मार्केट में झंडुआम के नाम से जाना जाता है। उस विक्स को लेकर के पानी गर्म कर दें। पानी गर्म करने के बाद झंडुबाम को आधी चम्मच उस गर्म पानी में डाल दें, और पानी में डालने के बाद जब उसके भाप उड़ेंगे, उस भाप से अपने बच्चों की सेकाई करें। उसके सर को उस पानी के सामने करें, जो उसके भाप उड़ेंगे उसके नाक में वो भाप जाएंगे, आपके बच्चों की सर्दी चंद मिनटों में सही हो जाएगी। दोस्तों, ये रहा आपका आज का वीडियो। जो बकरी के बच्चों को सर्दी खांसी बुखार हो जाए तो बहुत इजीली सैकड़ों लोगों ने इस दवा को, बहुत ही कारगर दवा है, इस दवा को आजमाया और उनके बच्चे ठीक हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, लाइक नहीं किए होंगे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आपके एक लाइक एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।